हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप जैसे कि देख रहे हैं कि आजकल वेदर बहुत ज़्यादा चेंज हो रहा है और बदलते वेदर में हमारी जो हेल्थ है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जा रही है और हम लोगों को कोल्ड कफनेस हो जा रही है। एंड गाइस, ये हमें इंटरनली तो ख़राब कर ही रहा है एंड इससे हमारी स्किन इतनी ज़्यादा वीकनेस हो गई है और इतनी ज़्यादा हमारी जो फेस है वो डल हो गया है, डार्क पैचेस हो गए हैं, जिसको हम मेकअप से थोड़ी देर के लिए तो हटा सकते हैं, लेकिन उसके बाद फिर हमारी स्किन वैसी हो जाती है। हम या तो इतनी महंगी महंगी मेडिसिन लेते हैं, उसका असर तो कुछ नहीं होता फ्रेंड्स, उसका और साइड इफ़ेक्ट्स ज़्यादा हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बहुत अच्छा एक काढ़ा बनाने वाली, हाँ फ्रेंड्स, इसको बोलते हैं काढ़ा। इसको अप्लाई करने से आपका इतना अच्छा कोल्ड हो जाएगा, आपका उससे तो पूरी जो हेल्थ है वो भी अच्छी हो जाएगी और आपको ये एनर्जी भी बूस्ट करेगा। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आती है इसे लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और बगल में बेल आइकन उसको प्रेस करना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जितने भी मैंने इंग्रेडिएंट दे रखे हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, आप उसके थ्रू भी इस काढ़े को बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले रखी है कुछ लौंग्स, उसके बाद मैंने छोटी इलायची ले रखी है, यहाँ पे मैंने 2 बड़ी इलायची ली है, इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है तेज पत्ता, आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। एंड इसके बाद मैंने यहाँ पे अदरक को कद्दूकस करके रख लिया है, करीबन 2 चम्मच। इसके बाद मैंने यहाँ पे ले रखी है तुलसियाँ की पत्ती और यहाँ पे मैंने फ्रेश ले रखी है 5 से 6 तुलसी की पत्तियाँ। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को आपको पीस के थोड़ा सा दरदरा बना लेना है। तो लास्ट में मैंने यहाँ पे ले रखी है काली मिर्च और इसका मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पाउडर यूज़ किया हुआ है। सबसे पहले फ्लेम ऑन कर देंगे पैन का, 1 गिलास पानी डालेंगे और ये जो हमने पेस्ट बनाया था इसको हम डाल देंगे और यहाँ पे मैंने अदरक को कद्दूकस कर रखा था तो इसको भी डाल देंगे हम 1 टेबल स्पून और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। एंड इस पर हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर डालेंगे। अब इसे हमने फ्लेम ऑन करके रखना है और 1 गिलास से 1/4 जब तक ना हो जाए तब तक गर्म होने देना है। एंड इसके बाद हम फ्लेम ऑफ कर देंगे। फ्लेम ऑफ करने के बाद हम गिलास में छन्नी की हेल्प से इसे छान लेंगे। टेस्ट को और बेटर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 2 चम्मच ले रखी है हनी, आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग ले सकते हैं या तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। हनी आपके टेस्ट को तो बेटर बनाएगा ही बनाएगा और आपके कोल्ड को बहुत ज़्यादा जल्दी ठीक करने में भी हेल्प करेगा। फ्रेंड, इसे आपको दिन में 1 बार लेना है और ध्यान देना है कि इसको लेने से 1 घंटा पहले आपने कुछ ना खाया हो या 1 घंटे बाद ही आपको कुछ भी खाना है। और बेटर ये रहेगा कि अगर आप इसको नाइट में से सोने से पहले ले तो ये आपको मॉर्निंग तक ठीक हो जाएगा। अगर आपको ज़्यादा कोल्ड है तो आप दिन में 2 बार भी ले सकते हैं। को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।